तो वेलकम टू न्यू वीडियो। तो गाइज आप आज का हमारा कुछ इस तरीके का रेलिंग डिजाइन आप भी कुछ अपनी छत पर लगा सकते हैं, कहीं पे भी लगा सकते हैं, सीढ़ी वगैरह पर कहीं पे भी लगा सकते हैं। तो गाइज ये हमने साइड से 1.5x1.5 के पाइप का बॉर्डर घुमा रखा है। आप देख सकते हैं इसमें 1.5x1.5 का पाइप का बॉर्डर लगा रखा है हमने। फिर साइड से 1x1 का पाइप लगा रखा है करवट से इसकी फिलेसिंग के लिए। कुछ इस तरीके से आप भी अपने रेलिंग का डिजाइन बनवा सकते हैं। बीच में कुछ इस तरीके का डिजाइन डाल रखा है। तो गाइज आपकी क्या राय है इस डिज़ाइन के बारे में कमेंट करके बताइए। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें।